से है एक और कोरियर, तो चलो इसे ओपन करती हूँ। इसमें क्या आया है? इसमें है मिस गोल्ड ब्रांड की आई थिंक पैलेट है ये पूरी। चलो इसे ओपन करती हूँ। ओ माय गॉड, ओपन करती हूँ इसको। ये आप देख सकते हो पूरा पैलेट। इस तरफ सारे ब्लश मिल जाते हैं, इस तरफ सारे आई शेडो मिल जाते हैं। इतने जो आई शेडो हैं ये बिल्कुल मैट वाले हैं, और इतने जो है ना इधर वाले ये बिल्कुल शिमर वाले हैं।